लेकिन तभी शॉन को अपने सामने वाले कमरे से किसी के चिल्लाने की आवाज आती है और फिर शॉन को अंदर झांकने की जगह भी दिख जाती है। तभी शॉन बेंच पर चढ़कर अंदर देखने लगता है। शॉन को अंदर काफी सारे डॉक्टर दिखते हैं और बेंच पर एक बूढ़ा आदमी भी लेटा हुआ है जिसके ऊपर इंजेक्शन लगने की तैयारी हो रही है।